अरे रुको, भूख लग रही है, घर में कुछ नहीं है तो चलो गुलगुले बनाते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, गांव के लोग इसे बहुत पसंद करते हैं, तो चलो इजी तरह से बनाते हैं आपके लिए गुलगुले। अभी मजा आएगा ना। पहले तो आपको 2 कटोरी आटा लेना है, देन उसमें सॉल्ट, शुगर एंड बेकिंग सोडा डालना है, एंड ऑयल और वाटर डालना मत भूलना गाइस। और इसका पेस्ट बना लेना गीला सा। बन गया पेस्ट, फिर उसे फ्राई कर देना क्रंची सा गुलगुले। घर पे बनाना मत भूलना और फैमिली को जरूर खिलाना। सबसे इजी मेथड है, कोई बना सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, नेक्स्ट व्लॉग दे रहना। गुड बाय।